कोई डाउट अब पूछिए, पास आके। कौन ये आईसी है ब्लैक वाली? हाँ पूरी आईसी पिन निकली हुई तो आईसी है। हाँ भाई कौन से? हाँ रजिस्टर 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 रजिस्टर। हाँ सर ये वेट वाला क्या है? करंट सेंसिंग रजिस्टर। हाँ ट्रांजिस्टर है, तीन पिन है, ट्रांजिस्टर है। और देखिए ये कैमरे वैमरे सब अपने पास रखिए भी है, सब ट्रेसिंग में आएगा काम। ये हाँ ये टिप्स हैं, टिप्स बोलते हैं। ये वाइब्रेटर है, घूमता है, ये देखिए, ये देखो घूम रहा है, ये वाइब्रेटर है। सर दोनों करंट सेंसिंग रजिस्टर है ये और इसका दूसरा काम होता है, मतलब कि है सेंसेस रिलेटेड। जब ट्रेसिंग आएगी तो ऑटोमेटिक वहां पे इस पे आएंगे चेकिंग के लिए, पता चल जाएगा क्या है। ठीक है। हाँ और देखिए